दोस्तों आप अगर हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन को दबा दें और साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बिल को भी दबा दें ताकि हमारी वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टेक्निकल टिप चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको मेक ऑफ जॉक जो आप वीडियो बनाते हैं उसमें जो साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं उसका मैं आपको डाउनलोडिंग दूंगा दोस्तों, और उस साउंड इफेक्ट का डाउनलोडिंग लिंक मैं आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूं। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, क्योंकि डाउनलोडिंग लिंक दोस्तों इस वीडियो में छुपी हुई है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो दोस्तों आप जितने भी यहाँ पर साउंड इफेक्ट सुने उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में आपको सबसे नीचे मिल जाएगा दोस्तों। तो आप वहाँ से जाकर डायरेक्टली क्लिक करके वो सब साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों अपने एंड्रॉयड फ़ोन में। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया हो इस वीडियो को जरूर लाइक करें दोस्तों को अपने शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, क्योंकि मैं इसी तरह वीडियो लाता रहता हूं। सबसे ज़रूरी बात दोस्तों, आप हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, इसी तरह मैं वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।